अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपके लोगों के लिए नया वीडियो लेके आया। ये वो जनरल मीडिया का एसी है, 410 गैस है। इसका कोई कस्टमर बोलता है बहुत साउंड आता है। हम लोग चेक किया तो कोई स्क्रू लूज नहीं है, कुछ भी नहीं है। हम देखा तो अभी कोयल ब्लॉक है, कोयल ब्लोअर पूरा ब्लॉक है। ब्लोअर ये देखो दोस्तों, पूरा लीव्स कुछ भी नहीं टूटा। हम लोग सोचा वाइब्रेशन होता है तो लीव्स टूट गया होगा, लेकिन हम चेक करने के बाद देखा ब्लोअर में इतना कचरा है तो लोड में वाइब्रेशन हो रहा है। इसके लिए कस्टमर को ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है। हम देख के निकाला। आप लोग देखिए वीडियो, तो वीडियो को आगे तक देखेंगे तो आप लोगों को भी मालूम पड़ेगा शायद ऐसा प्रॉब्लम आएगा। हम लोग वीडियो को पूरा इंडोर को निकाल के लेके आके